अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज मैं दोबारा से वीडियो लाई हूँ। कुछ दिनों पहले मेरे बाबा आए हुए थे तो उन्होंने ना मुझे केज लेके दिया था। उन्होंने मुझे 1 पेयर बर्ड्स लेके दिए। कुछ दिनों पहले उन्होंने ना एग्स दिए थे और कुछ कल परसों ना उन्होंने उसमें से 2 बेबीज़ निकले। 5 या 4 एग दिए थे, अब 2 बेबीज़ निकल गया। अब मुझे नहीं पता 4 थे या 5 थे, कितने एग्स रह गए हैं। तो अभी हम जो हैं बेबीज़ देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं कल भी परसों भी जब मतलब रोज़ वीडियो बनाऊंगी और मैं आपको दिखाऊंगी कि बर्ड्स कैसे मतलब बेबीज़ कैसे ग्रो करते हैं, और फिर हम देखेंगे भी कि बाकी बेबीज़ कैसे निकल रहे हैं। और अभी केज तो ऊपर लगा हुआ है, चले आए हम देखते हैं कैसे दिखाते हैं आपको। वो देखें, वो उनकी मम्मा है। मम्मा ये देखें अंदर, अगर आपको नजर आए तो आप देखें। उनकी मम्मा ने साइड कर दी, लेकिन कोई नहीं,